हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देखें नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे गाइस, अगर आपके फ़ोन में आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रहा है, आपको किसी भी चीज़ का आवाज़ नहीं आ रहा है, आवाज़ आ भी रहा है तो बहुत ही कम आ रहा है, तो आप कैसे यह प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आपके करेगा सेटिंग्स को ओपन कर दीजिएगा एंड यहाँ पे आप जाइएगा साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स पे एंड यहाँ पे आप साउंड मोड पे क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पे अगर आपके फ़ोन में साइलेंट मोड वाला ऑप्शन सिलेक्ट होगा तो आपके करेगा रिंगिंग वाला ऑप्शन को सिलेक्ट कर दीजिएगा एंड यहाँ से आप मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम, नोटिफिकेशन वॉल्यूम एंड अलार्म वॉल्यूम को इनक्रीज़ कर दीजिएगा, बढ़ा दीजिएगा। एंड गाइस उसके बाद देखिए मैं आपको मेन सेटिंग्स बताता हूँ एंड यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिया जाता है डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग्स वाला। तो अगर आपके फ़ोन में यह सेटिंग्स ऑन होगी तो आप जैसे ही कोई भी म्यूज़िक या फिर वीडियो वगैरह चलाते तो आपको साउंड प्राप्त नहीं होता। आपको जब भी कोई भी कॉल्स वगैरह प्राप्त होता है तो आपको साउंड सुनाई नहीं देता। तो आप यह ऑप्शन को ऑफ कर दीजिएगा तो आपके फ़ोन में साउंड आपको प्राप्त होगा, आपके फ़ोन में प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। तो गाइस इस तरह से आप यह प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते। तो गाइस यह था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।